घर बना रहे हो, छोटी सी गलतियों से कंप्रोमाइज़ मत करो, क्योंकि भाई छोटी छोटी गलतियों से बड़ा बन सकता है बहुत बड़ा नुकसान। क्योंकि भाई एक छोटी गलती करोगे तो उससे तो चल जाएगा, लेकिन और छोटी छोटी गलतियों से बहुत बड़ा नुकसान बन सकता है। भाई आप सभी देख रहे हैं छतों की जो आउटर जॉइंट है, ये नया छत ढलने जा रहा है, ये भी जॉइंट है। तो ये जॉइंट के क्या लगाया जाए इसमें कि जो जॉइंट में सीपेज ना आए, इसमें कोई केमिकल यूज या वगैरह यूज किया जाता है ताकि इसमें जॉइंट ना। आप लोग सभी देख सकते हैं ना, अगर इसमें ठीक से केमिकल या नहीं लगाया गया तो बहुत बड़ा इसमें जॉइंट बन जाएगा और इससे बाद में इसमें बहुत बड़ा क्रैक आएगा। क्रैक भी आ सकता है और पानी का भी सीपेज हो सकता है, इसीलिए इसमें एक केमिकल यूज किया जाता है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएंगे वो केमिकल कौन सा यूज किया जाता है इसमें। और वीडियो को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि छोटी छोटी गलती से बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर आप भी सपनों का घर बना रहे हो तो वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।